तो हेलो एवरीवन, आप सोच रहे होंगे क्यों मैं वीडियोस नहीं बना रहा हूँ। तो मेरी डाइट को देखकर आपको पता चल ही जाना चाहिए। मेरे सारे हॉलीडेज़ का नुकसान हो गया, सिवाय एक काम, पैन कार्ड अपडेट का काम तो सीख गया। यदि किसी को पैन कार्ड अपडेट कराना है तो बोल सकता है। मैसेज भी अजीबोगरीब आ रहे हैं। क्या आप गहरा हुआ पसंद करते हैं? भाई साहब, मैं घायल पड़ा हूँ। और एक और मैसेज दिखाता हूँ, ये देखो। न जाने कौन सा क्राइम कर दिया मैंने। साइबर सेल वाले ने तो रसीद ही काट दी। अब सीधा अकाउंट माइनस में सो